अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आप लोगों का। मैं हूं आपका दोस्त अतीक और आप देख रहे हैं अतीक मलिक टेक। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूं मिनी कीबोर्ड को। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरी दराज मिस्ट्री बॉक्स की अनबॉक्सिंग वाली वीडियो देखी है तो उसके अंदर मैंने एक मिस्ट्री बॉक्स अनबॉक्स किया था जिसके अंदर से मुझे ये मिनी कीबोर्ड रिसीव हुआ है। तो उस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि मैं इसका एक रिव्यू और अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर आऊँगा, तो आज वो वीडियो है। तो चलते हैं और बगैर टाइम को वेस्ट किए इसके रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, बॉक्स की फ्रंट साइड पर मिनी कीबोर्ड लिखा हुआ है और मिनी कीबोर्ड की पिक्चर बनी हुई है। सो इसके अगर साइड साइड पर आ जाएं तो साइड पर बैकलाइट और कुछ इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताया गया है। बैक पर भी ऐसा ही है। बैक पर भी इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस को डिस्क्राइब किया गया है, जैसे कि ये किन किन चीज़ों के साथ चल सकता है, जिनमें ये स्मार्ट टीवी के साथ चल सकता है, एंड्रॉयड टीवी बॉक्सेस के साथ चल सकता है और बहुत से स्मार्टफोन्स के साथ चल सकता है ओटीजी के ज़रिए। और इसके अलावा ये पीसी, नोटबुक्स, नेटबुक्स और टैबलेट्स के साथ भी चल सकता है। एक्सबॉक्स 360, PS3 के साथ भी ये चल सकता है। फ्रेंड्स, इसको आप ओपन कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ओपन करने के बाद हमें सबसे पहले ये एक मिनी कीबोर्ड ही नज़र आता है और उसके अलावा बॉक्स में कुछ नहीं है, तो इसको साइड पर कर लेते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर हमें एक मैनुअल देखने को मिल जाती है जो कि इंग्लिश में है। इसको पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो इसको भी मैं साइड पर कर देता हूँ। फ्रेंड्स, उसके अलावा हमें यहाँ पर एक चार्जिंग केबल मिल जाती है मिनी कीबोर्ड की, जो कि माइक्रो यूएसबी की है। इसके अलावा हमें अपना मिनी कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। फ्रेंड्स, इस मिनी कीबोर्ड की लुक बहुत ही अच्छी है। ऊपर की तरफ इसका बटन दिया गया है जिसके ज़रिए ये ऑन और ऑफ हो सकता है। आप देख सकते हैं कि ये कीबोर्ड ऑन हो चुका है। तो फ्रंट साइड पर इसकी कीज़ है और इसके साथ इसका माउस दिया गया है। फ्रेंड्स, आप जैसे ही इस कीबोर्ड को ऑन करते हैं तो इसकी जो लाइट्स हैं वो आपको इंडिकेट कर देती हैं कि ये कीबोर्ड ऑन हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और अगर मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात कर लूँ तो ये प्लास्टिक की बनी हुई है। और अगर मैं इसकी बैक साइड पर आ जाऊँ तो बैक साइड पर हमें एक बैटरी मिल जाती है जो कि 300 mAh की है। और इसके अलावा हमें एक रिसीवर मिल जाता है जिसके ज़रिए हम इसको दूसरी डिवाइसेस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसको भी मैं साइड पर कर देता हूँ। और इसकी बैटरी को मैं दोबारा अंदर इंसर्ट कर देता हूँ। फ्रेंड्स, मैंने बैटरी को अंदर इंसर्ट कर दिया है और आप देख सकते हैं कि ये कीबोर्ड दोबारा से ऑन हो चुका है। अगर मैं इसकी लुक की बात करूं तो ये बहुत ही अच्छा है। आप इस कीबोर्ड के ज़रिए गेमिंग भी कर सकते हैं अपने स्मार्ट टीवी के अंदर, अगर उसके अंदर आपकी गेम्स वगैरह हैं। तो इसके मैं फंक्शंस के बारे में अगर मैं आपको बता दूं तो फ्रेंड, इसके अंदर हमें बहुत से अच्छे अच्छे फंक्शन मिल जाते हैं। जैसा कि एक फंक्शन ये है कि FN और F2 को अगर हम दबाएं तो इसकी जो लाइट्स हैं वो ब्लिंक करना शुरू हो जाती हैं। आप देख सकते हैं इसकी लाइट्स जो हैं वो ऑन हो गई हैं। और आप जैसे ही इसको दोबारा प्रेस करते हैं तो आपकी जो लाइट्स हैं वो बंद भी हो जाती हैं और चेंज भी हो जाती हैं। और अगर आप इसके अंदर और कलर चाहते हैं तो माउस के नीचे वाली जगह पे आपने प्रेस करना है और फिंगर को आगे और पीछे मूव करना है, तो इसके अंदर आपको और भी कलर के ऑप्शंस मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और जैसे ही हम इसको ऑन ऑफ करके दोबारा ऑन करते हैं तो जो आपका सिलेक्टेड कलर होता है वही आपको इस कीबोर्ड के अंदर मिल जाता है। यही थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी।
सो अब मिलते हैं आपसे किसी अगली वीडियो में। इसी के साथ मुझे दें इजाज़त। मैं हूँ आपका दोस्त अतीक मलिक।